सुबह के 5 बज रहे हैं और पता नहीं है क्या सुबह सुबह काटने लगे। चलिए देखते हैं लाइट जला के। ये देखिए सारा कपड़ा नीचे फेंकी है ये। पागल हो क्या? हाँ पागल हो? तो सभी को गुड मॉर्निंग। आज है 9 दिसंबर और हमारे दिन की शुरुआत हो चुकी है। ये देखिए लक्ष्मण बाबू झाड़ू मार रहे हैं, पूरा गंदगी कर दिया था सुबह सुबह। आइए आइए जल्दी बोल जल्दी आइए। तो अभी हम चल रहे हैं अपने बाइक को धोने। काफ़ी गंदा हो गया है, बहुत दिन से सोच रहे हैं। लास्ट टाइम तभी धुलवाए थे जब सर्विस हुआ था इसका, यानी कि 10-20 दिन पहले। तो चलिए अभी बाइक धुलवाते हैं। और हम शैम्पू ले लिए हैं क्लिनिक प्लस। देखिए लक्ष्मण बाइक धो रहे हैं। गंदा था बाइक? हाँ बहुत ज़्यादा गंदा था। तो धो। उसमें क्या ले रहा है? एक ही डाल, एक ठीक खुद लगा लेगा। तो लक्ष्मण बाइक धो दिया है। लक्ष्मण हाँ खुद भी नहा लिया है। देख मस्त चकचक कर दिया बाइक। वाह। चलते ऊपर। तो 10 बज गया है और अब इन लोग का खाने का टाइम हो गया है, तो इन लोग को खाना दे देते हैं। क्या जी खाना खाओगे? खाना खाइएगा? खाना चलिए खाना देते हैं। तो खाना पीना तो हो गया इनका कंप्लीट। कार्ली को खांसी तो हुआ ही था, अब इसको सर्दी भी शायद हो गया, क्योंकि ये अभी छींक रही है बार बार। दवा दिए हैं पर सही तो नहीं हुआ अभी तक। थोड़ा कम हुआ है लेकिन, बट धीरे धीरे वो डॉक्टर ने बोला कि 5-6 दिन लगता है। मम्मी का एक चीज़ अच्छा है, मस्त चाय बना बना के देते रहती है। लेकिन थोड़ा मीठा कर देती है, लेकिन ठीक है चलेगा। तो अभी हमने अतुल भाई से बात की और पूछा कि खांसी का दवा कार्ली को कब तक देना है। तो उन्होंने बोला कि अभी कम से कम 5 से 6 दिन उसको दवा देना है। और एक चीज़ बोला कि जो मैं 1 टैबलेट अभी उसको दिन भर में दे रहा हूँ, वो 2 टैबलेट देना है। तो आज से हम उसे 2 टैबलेट देंगे, सुबह और शाम। देखिए हमने मेल्ट होने के लिए इसमें डाल दिया है, मेल्ट होने के बाद देंगे। तो कार्ली का खाना पीना हो चुका है और ये देखिए ये बदमाशी कर रहे हैं। अभी भी चप्पल भी लगे हुए, चप्पल तो पूरा काट ही दिया। अब क्या कर रहे हो उसमें? तो जोई को खाना देंगे और फिर नहाएंगे। तो जोई को खाना दे दिए हैं और चलते हैं अब अपना खाना खाने। तो हमने एक धमाकेदार चीज़ मंगवाया है, वो आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं कि क्या है। देखिए इसको इस तरीके से काट देंगे। अगर तुम लोग का खाने का चीज़ नहीं है, तुम लोग खाने का चीज़ नहीं है, तो ये देखिए यही है वो स्पेशल चीज़, यही है वो स्पेशल चीज़, यही है वो स्पेशल चीज़। तो एक्चुअली ये हमारे स्मोक का रिफ़िल है। तो ये पूरा ख़राब गंदा हो गया था, तो अब इसे हम यूज़ करेंगे, इसे यूज़ करेंगे हम। और ये 25.2% का डिफरेंस है। वोट कितने पड़े हैं? लगभग। तो अभी जो हमारे छोटे बच्चे हैं
उनको भी थोड़ा, जो गोपाल है उसको कफ जैसा साउंड उसने निकाला, ऐसा लगा कि उसको भी कफ है। दवा तो मैंने उसको दिया, बट मैंने फिर थोड़ा रिसर्च किया इस पर और मुझे पता चला कि इसे कैनल कफ कहते हैं। कैनल कफ जनरली अगर आपके पास 4-5 पेट्स हैं, तो अगर एक को होता है तो फिर दूसरे को भी वो हो जाता है, उससे उसके थ्रू ये वायरस ट्रांसमिट होता है। तो इसमें ऐसा है कि आपको जो पहला आपका पेट है जिसको ये हुआ है, उससे आपको बाकी पेट्स को दूर रखना है। यही सोच रहा हूँ कि आखिर कैसे दूर रखूँ, क्योंकि जोई को भी कार्ली से ही हुआ है ये। जोई भी अभी, उसको भी दवा दिए हैं और कार्ली से ही उसको भी हुआ है ये चीज़। तो इस कैनल कफ में काफ़ी प्रिकॉशन भी लेना पड़ता है और कुछ होम रेमेडी है जो हम ट्राई करेंगे इनको देने का, उससे शायद कुछ सुधार हो। तो अभी हमें जाना है गृह प्रवेश में, तो चलिए चल के रेडी होते हैं। और इसलिए अभी अचानक से प्लान बन गया क्योंकि पापा नहीं जा रहे हैं तो मुझे जाना पड़ेगा। तो चलिए, तो हम रेडी हो चुके हैं और अब हम चलते हैं। इधर तक तो आ गए, लेकिन अभी कंफ्यूज हैं कि इधर जाना है या इधर जाना है। इधर जाके देखते हैं पहले। तो यही वाला घर था, तो चलते हैं हम लोग। बोलो ना तो। विकास दबा लिए हैं भरपेट। हाँ दवाएं हैं, चाट क्या खाया? अभी तो नहीं कुछ खाए, चाट खाए हैं। गजब बोर हो रहे हैं हम। विकास तो रुक ही नहीं रहा है, देखिए। अच्छा अच्छा लग रहा है। ठीक है ना खाना? तो रात के बज गए हैं अभी 10:30 और आने में थोड़ा लेट हो गया, बट सबका खाना वाना हो गया, काम कंप्लीट हो गया। तो इसी के साथ आज का दिन समाप्त करते हैं। आई होप यू लाइक द वीडियो। अगर पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें और हमें यूं ही सपोर्ट करते रहें। थैंक यू, बाय।